बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, इंजन नॉइज़ प्रॉब्लम गाड़ी आई है हमारे पास। देखें जी इसमें कितनी ख़तरनाक किस्म की आवाज़ आ रही है। तो कमेंट सेक्शन में आप हमें बताएं कि ये जो है किस चीज़ की आवाज़ हो सकती है। ये कैम शाफ्ट की हो सकती है, क्रैंक शाफ्ट की हो सकती है, या ऑयल पम्प की हो सकती है, वीटेक सेंसर की हो सकती है, ताकि आपकी भी नॉलेज में इजाफा हो। जबकि मैं ऑयल कैप पकड़ना कैसा, ऑयल कैप खोल के आपको दिखाता हूँ कि ऑयल का प्रेशर कितना है इसका। ऑयल पम्प का प्रेशर तो देखें जी, ये निकाला मैंने। एक्सीलेटर करते हैं थोड़ा सा, तो देखें जी ऑयल पम्प का प्रेशर तो बिल्कुल फर्स्ट क्लास है, लेकिन आवाज़ अभी भी बढ़ रही है। इसका मतलब अब हमें इसको खोल कर चेक करना पड़ेगा। जैसे जैसे आरपीएम स्लो हो रहा है, आवाज़ भी